सर अस्सलाम वालेकुम सर। अच्छा सर, आज फिर नई वीडियो के साथ हम हाज़िर हैं आपके लिए। एक नया काम सीखने को आपको बता रहे हैं। आइए हम बताते हैं। ये देखें, करीब लेके आओ यार। ठीक है सर, ये देखें, ये दरवाज़ा खोलते हैं, आवाज़ आ रही है आपको? ये देखें, ये फिर खोलेंगे, ये बंद करते वक्त। और ये कैसे ठीक करनी है ये अभी बताते हैं आपको। छोटा सा काम है ये देखें। ये आप ग्रीस ले लें, ऑयल ले लें, कोई चीज़ ले लें आप। ठीक है, लेने के बाद ये किसी ग्रीस है, ये नीचे प्लास्टिक है, ये इसको आप ऐसे ऑयल लगा लें या आप ग्रीस लगा लें। उसके बाद बंद करेंगे। ये देखें, आवाज़ आपकी ख़त्म हो गई है। ठीक है जी, अब आवाज़ नहीं आएगी। ठीक है, यही काम था बस। ओके, फिर मिलते हैं इंशाल्लाह नई वीडियो के साथ।